इजी, इजी, नॉर्मल, हल्का हल्का, छोड़िए, गुड, इजी, गुड, गुड, इजी, दैट्स गुड। एग्जैक्टली, क्या लेके, मैंने आप जब इधर आए तो क्या लेके आए थे? 10 मिनट में मैं बैठ नहीं पाता था सर। ठीक। उसके बाद 15-20 मिनट तक किसी तरह खड़े होने के बाद फिर सोचते थे कि कहीं बैठ जाए, फिर बैठने के बाद 10 मिनट भी नहीं बैठ पाते थे। उसके बाद अभी आपके यहाँ से आने के बाद जिस तरह आपके यहाँ ट्रीटमेंट हुआ सर, अभी उनको बहुत रिलीफ हुआ है। बहुत रिलीफ हुआ है। एक प्रॉब्लम था उनका, कमर में दर्द से लेके पाँव तक जम हो जाता था, खड़े नहीं हो पाते थे, बैठ नहीं पाते थे, 5-7 मिनट 10 मिनट तक बैठ नहीं पाते थे। अभी आराम से बैठते हैं, आराम से चलते हैं। कल विक्टोरिया भी घूम के आए हैं, राइट सर? सो यू आर कमिंग फ्रॉम दुर्गापुर और आसनसोल? आसनसोल, हाँ, बरहमपुर, आसनसोल। ओके, सो सर ने आसनसोल से आए हैं, हम लोगों का सेवा करने का मौका मिला, और भी आगे भी 2-3 सीटिंग्स होगा, उसमें मौका मिलेगा। थैंक यू सर, थैंक यू।